ब्रेव और बोल्ड तो सभी यूज करते हैं, पर एक वर्ड है जो इनसे ज्यादा पावरफुल, ज्यादा शार्प और ज्यादा इंप्रेसिव लगता है। वो वर्ड है ऑडेशियस। ऑडेशियस का मतलब होता है एक्सट्रीमली बोल्ड, डेयरिंग और फियरलेस। कभी कभी इतना बोल्ड कि लोग थोड़ा सा सरप्राइज हो जाते हैं। जैसे क्विटिंग योर जॉब टू स्टार्ट अ बिजनेस, ब्रेव नहीं, दैट्स ऑडेशियस। या कोई रिस्की आइडिया प्रपोज करना जब सब सेफली करना चाह रहे हो, दैट्स ऑडेशियस। फॉर एग्जाम्पल, दैट वाज एन ऑडेशियस डिसीजन, मतलब बोल्ड, रिस्की और कॉन्फिडेंट तीनों एक साथ। तो बोल्ड यूज करो जब कोई स्ट्रांग हो, और ऑडेशियस का यूज करो जब कोई बोल्ड भी हो, रिस्की भी, और उसे किसी चीज से कोई फर्क भी ना पड़े। तो कमेंट में बताओ कि आपने भी लाइफ में कभी ऑडेशियस डिसीजन लिया है।